हंसी रोकने वाले को 10,000 रुपए का इनाम। अब तुम्हारा समय समाप्त हुआ, चलो निकलो। जो इसकी हंसी रोकेगा उसे 10,000 का इनाम। प्रयास करो। जादूगर जी, मेरा पापा अस्पताल में है, प्लीज आप शांत हो जाइए। इन पैसों से मैं उनका इलाज करा पाऊंगा। चुप हो जाइए जादूगर जी। अब तुम्हारा भी समय समाप्त हुआ, निकलो। और कोई? और कोई? और कोई? और कोई है जो इसकी हंसी रोक सके? हम